खाचरौद तहसील के ग्राम सोरेल में एक पुलिया का निर्माण चल रहा है। इसमें फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। यहां ग्रामीणों ने ठेकेदार पर घटिया निर्माण सामग्री के इस्तेमाल का आरोप लगाया है। ग्रामीणों का आरोप है कि निर्माण कार्य में लगने वाला मटेरियल बिल्कुल घटिया किस्म का है, जैसे सरिये चुरी आदि की गुणवत्ता कम है। इसकी शिकायत ग्रामीणों ने जब हमारी टीम से की तो हमारी टीम ग्राम सोरेल पहुंची और वास्तविक स्थिति का जायजा लिया। हमारी टीम ने ठेकेदार से संपर्क करने का प्रयास किया, लेकिन ठेकेदार ने कॉल रिसीव नहीं किया। फिलहाल पहली नजर में बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। वहीं कमीशन खोरी की बात भी सामने दिख रही है।